सिर्फ तोता ही क्यों निकाल पाता है इंसानों की तरह आवाज? हम सब जानते हैं कि तोता इंसानों की तरह बात कर सकता है। आखिर इसकी वजह क्या है? आपके मन में भी यह सवाल जरूर आया होगा। वैज्ञानिकों के मुताबिक तोते का दिमाग काफी तेजी से काम करता है। तोते का दिमाग बाकी पक्षियों के मुकाबले अलग तरह से बना होता है। इसी वजह से तोते इंसानों की भाषा समझ और बोल पाते हैं। गाना गाने वाले पक्षी भी तोते के दिमाग की बराबरी नहीं कर सकते हैं। तोते की जीभ और उसकी चोंच की बनावट उसके बोलने में मदद करती है। उसकी जीभ तलवे और चोंच से टकराने पर इंसानों जैसी आवाज निकलती है। इंसान की भी आवाज जीभ, दांतों और तलवे से टकराकर निकलती है।